हेलो मेरे दोस्त। तो आज मैंने वर्कआउट नहीं करा क्योंकि आज मन नहीं कर रहा था करने का, इसलिए नहीं करा। तो आज मैं बना रही हूँ चिकन। तो कौन कौन खाता है चिकन बताना। प्याज अदरक लहसुन वगैरह मैंने डाल लिया है, हरी मिर्च मिक्स कर लेंगे। उसके लिए गाइस धो लेंगे सबसे पहले चिकन। और मैं डाल रही हूँ आलू, 2 प्याज और टमाटर। और मैं डालती हूँ सब कुछ एक साथ। और ये देखो मैंने डाल दिया है सब कुछ एक साथ डाल के अब भून लेंगे अच्छी तरह। और चिकन बनने वाला है गाइस, बताना कैसा बन रहा है देख के। और इधर है चावल, मैं बॉईल करके बनाती हूँ राइस, बॉईल ही अच्छे लगते हैं। आप बताना कैसे खाते हो।